देखिए हट हट, रिजल्ट देखने दे। 33 मिला। तो रोल बता। 34। और सबूर कितना पाया? फेल किया है। ये दोनों मेरे पास कोचिंग करता है, इसलिए दोनों को पास कर दिया। जो नहीं करता है मैंने उसे फेल कर दिया, बिकॉज कलकत्ता पे यही चलता है। इधर आ। ये ऐसी देखा, मन करता है तेरे माथे पे फोड़ूं। समझ नहीं आता, तेरे दो दोस्त ने पास किया, तू कैसे फेल किया? दिन भर फेसबुक में चैटिंग किया है, व्हाट्सएप में गाना गाया है, फोटो में दिन भर कमेंट किया है। कितने टीचर तेरे पे लगाया, पूरा पैसा ही बर्बाद। जानता है क्यों फेल किया? कारण पूरा रात साथिया के लिए ये लव लेटर लिखा। बाद में सुना कि साथिया एक प्लेसवियर है। चपावास, तूने कहा कि तू साथिया से नहीं, तू फारिया से प्यार अरे उसके बाद मत बोल, वो तो और ही एक बेकार है। उसका शादी पहले ही से हो चुका। यूट्यूब में ढूंढ, तो जीमेल लॉगिन करके रियल लाइफ को अनसब्सक्राइबर कर। कर जल्दी कर। इतना अच्छा एक चैनल कैसे अनसब्सक्राइब कर दूं सर? नहीं होगा। तू अगर नहीं किया तो एग्जाम पे फेल करा दूंगा। मर जाऊंगा तो भी अनसब्सक्राइब नहीं करूंगा। सर ने क्या किया पता है? सब्सक्राइब किया, सब्सक्राइब।